DPA 5000 क्लिप एंड प्रोटेक्ट में आ चुका था। मॉसफेट चेंज कर देने के बाद में भी क्लिप लाइट ग्लो हो रहा था। इसके लिए BC559 और BC557 ये एक्सचेंज करने लगा एंड 220 ओम एक रेजिस्टेंस एंड 3.3 ओम्स रेजिस्टेंस ये चेंज करने के बाद में वैल्यूम ओके आ चुका है। थैंक यू।